हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी जॉब ज्ञान पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2018 के बारे में, क्या लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सबके लिए। वीडियो को अंत तक देखें ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए हैं वो आपको पूरी मिल सके। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको एसएससी सीएचएसएल के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे आपका सीएचएसएल का टियर 1 का जो रिजल्ट है वो कब तक आ जाएगा और टियर 1 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो दोस्तों पूरी ऑफिशियल जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, वीडियो को अंत तक देखें। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, एसएससी की तरफ से आज ही नोटिफिकेशन जारी किया है 12/7/2019 को। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, टोटल रजिस्ट्रेशन कैंडिडेट्स है 29 लाख पॉइंट 68 यानी 29,68,000। यहाँ पे आप देख सकते हो 13.17 लाख जो कैंडिडेट्स है वही सिर्फ एग्ज़ाम देने गए थे और जो आपकी एग्ज़ाम की परसेंटेज है वो 44.37 रही है। और यहाँ पे देख सकते हो आपकी जो रिज़ल्ट की डेट है वो 11/9/2019 बताई गई है। और दोस्तों बात करें आपके लिए जो कट ऑफ है क्या रहने वाली है इस बार के लिए, तो जनरल की दोस्तों आप सबको पता है यहाँ पे 143.5 जो आपकी यहाँ पे कट ऑफ गई थी। ओबीसी के लिए लगभग 139 गई थी, एससी के लिए 122 और एसटी के लिए यहाँ पे 112 गई थी। तो दोस्तों आपको सबको पता है यहाँ पे जो सीएचएसएल का एग्ज़ाम का लेवल है वो इस बार थोड़ा डिफिकल्ट आ रहा है। रीजनिंग हो चाहे जनरल अवेयरनेस हो चाहे मैथ्स के जो क्वेश्चन हो काफ़ी कैलकुलेटिव आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी जो कट ऑफ है ज़्यादा इंक्रीज़ होने के चांसेस नहीं है। लगभग आपके इस बार कट ऑफ में +5 का इंक्रीमेंट होने वाला है, यानी जनरल की अगर बात करें तो 149 से 150 के आसपास रहने वाली है। तो दोस्तों ऐसी आपकी जो कट ऑफ है, अगर हम एससी कैटेगरी की बात करें यहाँ पे तो लगभग 118 से 120 के आसपास आपकी कट ऑफ यहाँ पे रह सकती है। तो दोस्तों यही कुछ खास बड़ी अपडेट है आप सबके लिए यहाँ पे। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे हमारे चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।